गाइस सो अभी मैं जिस कपड़े बाहर से लाई और फ्री हुई, बट मुझे बहुत ज़्यादा हिचकी आ रही थी, तो मैंने सोचा थोड़ा ब्लॉग शूट कर लूँ। सो गाइस आज कपड़े मेरे को मशीन में से निकालने हैं। हाँ बहुत ज़्यादा हिचकी आ रही है। See guys.
और हाँ गाइज़, मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि ये मेरा जो ब्लॉग है बहुत ही पुराना ब्लॉग है, क्योंकि ये मेरा ऑपरेशन हुआ था उसके तुरंत 1 महीने बाद का ब्लॉग है, जब मैं बहुत ज़्यादा वीक थी तब का। अभी जो मैं हूँ फ़िलहाल फ्रेश जो ब्लॉग है मैं अभी नहीं बना पा रही हूँ, बट हाँ जल्दी ही अपलोड करूँगी। सो तब तक के लिए आप यही ब्लॉग एंजॉय कीजिए। सो गाइस, मैंने अभी नहा लिया है और मेरा पूरा घर भी अच्छे से क्लीन हो चुका है, आप देख सकते हो। और मैंने खाना भी बना लिया है और खाना भी खाऊंगी, बाद में खाऊंगी। मैंने सोचा पहले आपको घर दिखा दूँ, क्योंकि मैंने अभी अभी क्लीन किया। तो मेरा घर जो है वो क्लीन हो चुका है और अभी हो आपको शाम का नज़ारा, तो वो बाहर से कैसा है आपको दिखाती हूँ, ठीक है। तो गाइस आप देख सकते हो और बाहर का नज़ारा बहुत ही सुंदर है शाम का, है ना। सो गाइस मैं ये रही, और 1 वीक से मैं फ्री नहीं थी क्योंकि मैं थोड़ा बिजी थी जॉब के सिलसिले में, तो इस वजह से मैं व्लॉग नहीं डाल पा रही थी। बट नाउ आई एम ओके, मैं व्लॉग बना लूँगी आप लोगों के लिए, बिकॉज आप लोग मुझे कमेंट्स करते रहते हो कि आप लोग क्यों नहीं बनाती है, जल्दी से ब्लॉग डालिए ये वो। तो मैं ब्लॉग बनाऊँगी और अभी मुझे रेडी होना है क्योंकि मुझे फ्री गाइस। मैंने बहुत कुछ काम किया, घर साफ किया, फिर वॉशरूम में सारे वॉशरूम क्लीन किए, क्योंकि मैंने 1 वीक से आई थिंक 1 वीक से कुछ भी नहीं किया था, तो बहुत ज़्यादा कचरा निकला घर से। तो मैंने सारे मास्क को वॉश कर लिया अच्छे से, और अभी मुझे यहाँ पे एक पिंपल्स हुआ है जो कि चला जाएगा जल्दी, वो तो होता ही है। मंथ में एक आध बार पिंपल्स आ जाते हैं, तो बाद में चले जाते हैं अपने आप। और मैं बहुत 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 ज़्यादा थक गई हूँ आज, क्योंकि आज मैंने बहुत सारे काम किए घर के, और एकदम से बहुत काम कर लिया ना, तो इसलिए थोड़ा थक गई हूँ। ये और हाँ क्या हो करूँगी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा वो लग रही हूँ ना, थकी थकी सी, बिकॉज ऑफ आज बहुत काम किया है। घर पूरा क्लीन कर दिया, पर क्लीन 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 चमकदार बना दिया, मिरर से लेकर सब कुछ पोंछ दिया। बट हाँ, विंडो पोंछने रह गए हैं और पोंछ नहीं पाती हूँ, ये पता नहीं क्यों, क्योंकि मुझे टाइम ही नहीं मिलता गाइस, क्या करूँ मैं। कोई बात नहीं। बाहर देखो गाइस, बारिश गिर रही है, बारिश गिरना स्टार्ट हो चुका है। मैं आपको दिखाती हूँ अच्छे से। गाइस अभी बारिश हो रही है, आप देख सकते हो, और मुझे बाहर जाना है, बट इट्स ओके।